हेलो गाइस, मैंने नेम सनोज और आप देख रहे हैं टेक्निकल कोडिंग से हमारे चैनल में स्वागत है आप सबका। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल का आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। चलते हैं, इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आपके अगर लैपटॉप में आपकी स्पीकर की कोई भी प्रॉब्लम है कि अगर आप लगाते हैं स्पीकर में कोई भी माइक या फिर कुछ भी तो उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, आप कोई वीडियो प्ले कर रहे हैं उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, तो उसको किस तरीके से फिक्स करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो में, इस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके गाइस, तो हम अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पर आप राइट हैंड के डाउन में आप देखेंगे तो यहाँ स्पीकर का ऑप्शन बना हुआ है और यहाँ पर एक क्रॉस का ऑप्शन बना हुआ है। यहाँ पर लिखा है नो स्पीकर्स और हेडफोन्स आर प्लग इन। यहाँ पर कोई भी हेडफोन या स्पीकर प्लग इन नहीं है इस समय। तो यहाँ पर इस तरीके के प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं विंडो का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है, आपको सर्च करना है कंट्रोल पैनल। ओके गाइस, कंट्रोल पैनल ये है हमारा। यहाँ पर देख सकते हैं, इसको डबल क्लिक करके हम ओपन कर लेंगे। ये हमारा कंट्रोल पैनल इस तरीके से ओपन हो गया है। अगर आपका हो सकता है किसी दूसरे तरीके से भी ओपन हो। यहाँ पर देख सकते हैं व्यू बाई, इसमें देख सकते हैं इस पर 3 ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, कैटेगरी का, स्मॉल, इस तरीके से भी आपका दिख सकता है और आपका यहाँ पर कैटेगरी में जाएंगे तो इस तरीके से भी दिख सकता है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर कैटेगरी में जा कर के लार्ज आइकॉन्स पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर इन सब में से सबसे पहले आपको साउंड को चूज कर लेना है। यहाँ पर सिंपली साउंड को हम डबल क्लिक करते हैं, ये देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से कुछ आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं प्ले बैक, इसमें हमें देख सकते हैं सिलेक्टेड है। ओके, उसके बाद हमें क्या करना है, किसी पर भी यहाँ 4 ऑप्शन या 5 ऑप्शन किसी पर भी हमें राइट क्लिक करना है गाइस, राइट क्लिक करना। और यहाँ पर देख सकते हैं अगर शो डिसेबल डिवाइसेस हैं तो अगर इस पर अनचेक है जिस तरीके से ये है, इस पर भी हमें क्लिक कर देना है, चेक कर देना है गाइस। यहाँ पर देख सकते हैं ये दोनों चेक हो चुका है, तो ये हमारी ऊपर वाली स्पीकर्स आ चुका है। ओके, अब गाइस हमें सबसे पहले ध्यान देना है कि यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ये स्पीकर्स है जो कि हमारे लैपटॉप में लगा होता है। यहाँ पर हेडसेट है, ओके, मतलब जिसमें आपका माइक भी होता है एयरफोन में। ओके, तो वो चीज़ें हैं। यहाँ पर ये चीज़ें भी डिसेबल अगर है, अगर आपकी माइक लगाने पर या कोई एयरफोन लगाने पर, हेडफोन लगाने पर कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है या फिर आपकी माइक की आवाज़ उसमें नहीं जा रही है, तो उन सबको भी यहीं से फिक्स किया जा सकता है गाइस। यहाँ पर सबसे पहले हम स्पीकर की बात करते हैं, तो यहाँ पर स्पीकर पे हमें राइट क्लिक करना है गाइस। यहाँ पर देख सकते हैं इनेबल, ये सबसे पहले यहाँ पर इनेबल है गाइस, तो यहाँ पर सबसे पहले इसको हमें इनेबल कर लेना है गाइस। ओके, यहाँ पर और फिर से राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉपर्टी में चले जाएंगे गाइस। यहाँ पर प्रॉपर्टी में जैसे जाते हैं और यहाँ पर कुछ इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पर देख सकते हैं लेबल है, यहाँ पर गाइस यहाँ पर देख सकते हैं लेबल है, तो इसको हमें क्या करना है, यहाँ से ये वाला देख सकते हैं माइक ऑफ है तो इसको हमें कर लेना है ऑन। अगर आपका ये देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से है या कुछ एकदम कम है या इस तरीके से है, तो इसको आपको 100% कर लेना है। उसके बाद ओके के बटन पे क्लिक कर लेना। ओके, ठीक इसी तरीके से अगर आपका हेडसेट एयरफोन जो है, अगर इसमें माइक लगी है और आपका एयरफोन है, हेडफोन जो है, तो अगर वो भी काम नहीं कर रहा है तो उसको कैसे काम करवाएंगे। ओके गाइज, यहाँ पर देख सकते हैं हम टेस्ट करवाने वाले हैं, तो यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर टेस्ट का ऑप्शन है। देख सकते हैं हमारा स्पीकर ऑन हो चुका है, काम करना शुरू कर चुका है। अगर हेडसेट एयरफोन अगर काम नहीं कर रहा है, ओके, तो इस पर भी राइट क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं डिसेबल का ऑप्शन है, अगर यहाँ पर जैसे हम इसे डिसेबल कर देते हैं तो ये कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। अगर ये पहले अब डिसेबल हो चुका है तो इसे हमें इनेबल करना है गाइस। यहाँ पर देख सकते हैं ये इनेबल हो चुका है। ओके, तो यहाँ पर अगर इस तरीके से ऑप्शन है तो इस तरीके से आपको कर लेना। सेम ही चीज़ इसमें भी है, आप प्रॉपर्टी में जाएंगे और सारी चीज़ें चेक करेंगे। ओके, पहले सबसे पहले हमें क्या कर लेना है, यहाँ पर इनेबल कर लेना है, ये ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा गाइस। ओके, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।